नमस्कार, मैं रमेश यादव। आपकी अपनी स्मार्ट दुकान सिग्नेचर मोबाइल वर्ल्ड में आपका स्वागत है। हमारे यहाँ आपको सभी ब्रांड के मोबाइल फ़ोन एप्पल, सैमसंग, वीवो, ओप्पो, रियलमी, टेक्नो के साथ साथ सभी ब्रांड के एक्सेसरीज, चार्जर, मोबाइल ब्लूटूथ स्पीकर, वॉचेज, कवर, टेम्पर्ड एंड रिपेयरिंग का भी सारा काम होता है। हमारे यहाँ विजिट करने के लिए आप सहारा प्लाजा पतकापुरम गेट नंबर 3 पर आ सकते हैं। हमारी दुकान के खुलने का टाइम सुबह 10 से रात के 10 बजे तक है। हमारी दुकान में आपका स्वागत है। नमस्कार।